टाइगर टाइगर टाइगर। हेलो मित्रों दोस्तों આપણે ઉટુ ચેનલમાં તમારું स्वागत है कि लक्ष्मणभाई जमादार घेर निकलो सांप। कौन सा सांप है अभी देखिए वीडियो में बने रहो। जय हिंद जय भारत। कोबरा सांप है मित्रों, वीडियो बने रहो। देखिए मित्रों एक कोबरा सांप है, देखिए वीडियो बने रहो। जय हिंद जय भारत। कोई तड़की करता नहीं मित्रों, बहुत खतरनाक सांप से। समझ तो करो, जो મળશે તમને સાપ। थोड़ी सी अभी મળશે તમને જોવા सांप, कोबरा सांप। देखो मित्रों खुरक मारा है। देखो मित्रों कोबरा सांप गरम થઈ ગયો છે, ફફડા मारे से जोर जोर से डंक मारने के लिए। वीडियो बने रहो। जैन क्या क्या आगे होता है। मित्रों कोई ने शूट करी कड़ी ले डंक मार दी એટલે तुरंत तात्कालिक હોસ્પિટલ दाखल थी जवानुं। कोई तांत्रिक ने मानवो नहीं, कोई भुवा ने मानवो नहीं, कोई झाड़ पत्ते ने मानवो नहीं, तात्कालिक હોસ્પિટલ दाखल थी जवानुं। जय हिंद जय भारत। तो मित्रों सांप बारे आवे से तमने जोवा मळशे अगड़ी केवो डंक मारवा दौड़े छे। आ वीडियो सारो लागे तो लाइक और शेयर करजो। बेल बटन दबाववानुं भूलशो नहीं तो तमने नवा नवा वीडियो लोकेशन मळती रहे। जय हिंद जय भारत। ये उतारे 20 उतारे आने पकड़े रख भाई। भीमो भीमो मुझे बीक लगे भाई। ये हां पकड़ेगा। अरे भैया पकड़ दो। छोड़ो रे। जाओ करे। सेफ्टी मोटर आ दे। तेल में આવી જાય પણ माथे वांधो नहीं, वांधो नहीं। हरी जल्दी हेठे रखो मामा, हेठे रखो। बटिएથી રાખો લખણભાઈ, માથે થોડું છે। मित्रों सालाखेती ढांकणું બંધ કરવું પડે છે। બરણી मतलब કે બહાર નીકળી જાય છે। બહુ સાલાखेती કામ કરવું પડે છે। मित्रों अंदर बंद थी गयो से, ढांकणुं देवाई गयुं छे। हवे एने जंगल विस्तार में रिले करीए। जोजो मित्रों वीडियो बने रहेजो। हालो तो माરું YouTube चैनल नाम છે टाइगर बटुक ब्लॉग। आ वीडियो सारो लगे तो लाइक करजो, शेयर करजो। जय हिंद जय भारत। बटुक भाई वंश हालो ऊपर लो। और दोस्तों मित्रों आने रिले करिए जंगल विस्तार में। आ वीडियो सारो लगे तो लाइक करजो, शेयर करजो। जय हिंद जय भारत। वंदे मातरम। फिर नया वीडियो मळशुं। ब्लैक बटन दबाववानुं भूलशो नहीं, लाइक करवानुं भूलशो नहीं, शेयर करवानुं भूलशो नहीं। जय माताजी, जय टाइगर मेलडी।